नेहा किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे लाल मसूर की दाल। लाल मसूर की दाल बनाने में हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी उस पर हम नज़र डालते हैं। हमने 4 बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, 2 आलू को कट किया है और 2 टमाटर को बारीक कटा हुआ, और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची है, थोड़ा सा जीरा है और धनिया लिया है और कड़ी पत्ता। इधर मसाला लिया है जिसमें है धनिया, हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला, मीट मसाला थोड़ा सा, बिल्कुल 1 कटोरी दाल लिया है, थोड़ा सा तेल लिया है। चलिए फ्रेंड्स हम दाल बनाना शुरू करते हैं। पहले ऑयल डाल रहे हैं। और थोड़ा सा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा डालेंगे और हरी मिर्च, थोड़ा सा लाल करेंगे इसको। हम प्याज ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ। अब हम इसको थोड़ा सा लाल भूनेंगे, धीमी आंच पे रख के हमें इसको थोड़ा सा लाल भूनना है। थोड़ा सा लाल हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और सारा मसाला जो हमने जो लिया है वो सब डाल देंगे। और हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इसमें हम ऐड करेंगे आलू कटा हुआ। इसको हम 2 मिनट तक ढकेंगे। अब हम इस ढक्कन को हटा देंगे। तो हमने लाल होने तक अच्छे से मिलाया है। फिर इसमें हम अब ऐड करेंगे दाल। जैसे दोबारा से भूनेंगे, लाल तक इसको भूनना है, थोड़ा सा लाल होने तक। अब हम इसको 2 मिनट तक दोबारा से ढक देंगे। हम इसको हटा देंगे। तो आपको क्या लगता है कि वो ऐसा नहीं ऐड करेंगे? अब हम कुकर को बंद करेंगे। बंद करने तक इसको हम, जब तक इसमें 1 सीटी और हाफ सीटी ना आ जाए उसके बाद बंद कर देंगे। हमने 2 सीटी इसमें लगा लिया है। अब चेक करके देखते हैं कि कैसा बना है। दोस्तों हमारी दाल रेडी है। अब हम इसमें तड़का मारेंगे ताकि दोस्तों हमें तड़का मारने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत है। तेज पत्ता, लाल मिर्च खड़ा और कड़ी पत्ता, और इसमें लिया है हमने स्वाद धनिया। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। इसमें हम सब कुछ डालते हैं। इसमें हमने ऐड किया है
बोलना है। अब गार्निशिंग बोलूँ, गार्निशिंग करने के लिए हमने लिया है हरा धनिया, दाल रेडी हो गई है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे। उम्मीद है आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड।